ये लड़का वीडियो को देखता है कि शेल के दो पॉजिटिव हिस्सों को ग्लास पर ऐसे टच करने से ग्लास में पानी भवंडर की तरह घूमने लगता है। लेकिन इस बंदे को इस वीडियो पर बिल्कुल भी यकीन नहीं होता और घर पर ट्राई करने लगता है। सबसे पहले यह बंदा ग्लास में पानी भर देता है और शेल के दो पॉजिटिव हिस्सों को ग्लास से टच कर लेता है। क्या पानी भवंडर की तरह घूमेगा? इससे पहले आप लोग उन लोगों को खूब भर भर के लाइक और कमेंट करते हो जो आपको माँ और पापा की कसम देते हैं, लेकिन मैं आपको लाइक और सब्सक्राइब के लिए किसी की कसम नहीं दूंगा। गाइज, जब टच किया गया तो पानी भवंडर की तरह घूमने लगता है, लेकिन ये वीडियो फेक है क्योंकि इस बंदे ने ग्राइंडर का उपयोग किया था।